गुड मॉर्निंग स्टूडेंट. गुड मॉर्निंग सर. गुड मॉर्निंग सर. ओके. एनी आइडिया अबाउट द लास्ट लेक्चर? सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, डीसी, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन वी हैव डन लास्ट. यस यस, वेरी गुड. इन लास्ट लेक्चर वी हैव कंप्लीटेड अवर बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन. ओके, सो यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन what is the binomial distribution and what we do in last lecture. Okay, so is it visible to all? Yes sir. Okay. Yes sir. So in last lecture we have started 6.4. it is related to the probability distribution functions. Okay, and among them we already discussed binomial distribution. So you can see it all probability distribution functions require the random variables. So first we discuss about the random variable. There are two types of random variables: discrete random variables and continuous random variable. Then we also discuss both the random variables. Then we go for the first distribution, that is the binomial distribution. And the formula for the binomial distribution is probability of x is equal to x is equal to n c x p raised to x q raised to n minus x. And I also say that for this binomial distribution you have to identify total number of experiment, that means n, then success rate, that means p, okay, and q is the failure. So if you have these two things, n and p, and from that n and p you will get your q, and whatever you want to find, then say it is your x, then from these four terms you will get your distribution. Okay everybody, yes or no? Yes sir. Yes sir. Okay, so you also discuss that these mean variance and standard deviation will ask in your MCQ form. Okay, so NP, NPQ and root NPQ. And we done these all these examples for the binomial distribution. Everybody, is there any doubt, any question in binomial distribution? No sir. No sir. Okay, thank you. Next distribution is Poisson distribution. Okay, so Poisson distribution is nothing but the limiting form of the binomial distribution. So yahan pe dekhte Poisson distribution. So it is a limiting case. Screen is now visible. Okay. Okay, so it is limiting case of binomial distribution under the following conditions. So number one, the number of trials should be infinitely large. हम binomial में हमने क्या किया था, आपको याद है तो यहाँ पे हमारा जो n था ना वो छोटा था. Yes or no? Means n. Yes. N is equal to 10 है, n is equal to 5 है, देखो यहाँ पे. लेकिन जब n ज्यादा होता है then you have to go with the binomial distribution. That is the first condition. ओके, सो द प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस इज पी. वहां पे हमने पी लिया था सक्सेसिव को. फॉर ईच ट्रायल शुड बी वेरी स्मॉल, और जो पी होगा ना वो स्मॉल होगा. दैट मींस वहां पे हमने क्या लिया था, तो आप यहां पे मैं आपको दिखा देता हूं. तो यहां पे देखो पी कैसा था, 0.6 है ना, 0.6, 0.10, 0.1. लेकिन इसमें थोड़ा इससे भी छोटा हो जाएगा. दैट मींस 0.6 हो सकता है, 0.05 हो सकता है. ओके, तो इस टाइप का अगर आपका सक्सेस है then you can also discuss your Poisson distribution. Understand everybody? Second condition? Yes. Okay. And third one is the formula. So NP is equal to lambda. जहाँ पे हमने आगे NP लिया था उसको हम lambda अगर बोलेंगे should be finite. Means वो finite होगा, then mean of the Poisson distribution where lambda is a constant. तो यहाँ पे जो आपने देखा था मीन क्या था बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में, एनपी था. तो जब एनपी इज इक्वल टू अगर आप लामड़ा ले लेते हो और अकॉर्डिंगली अगर लामड़ा आपका फाइनाइट हो जाता है देन यू कैन ऑल्सो टॉक अबाउट दी पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन. ओके एवरीबडी, सो दीज थ्री कंडीशंस डिफाइन द पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन. आर यू गेटिंग? Student, do you understand? Yes. Yes. Okay. Yes, sir. Next, the formula. So, formula for Poisson distribution. If the probability of x is given by probability of x is equal to e raised to minus lambda, lambda raised to x divided by x factorial, and x will be 0, 1, 2, 3, and so on. Okay.
It is depends on the what we want to find, that is our x. So you can also say that n c x p raised to x q raised to n minus x. This is nothing but our binomial distribution. So binomial distribution का अगर आप limiting sense लेते हैं, then we will get e raised to minus n p. Okay. into n p raised to x because यहाँ पे lambda की जगह पे यही formula में हमने क्या substitute कर दिया lambda is equal to n p then both are the same. Okay. Understand? Yes, sir. Okay. And this is for the discrete distribution, means discrete type of random variable. So I mention here. And next, first example. So is there any doubt in this slide? First slide. Anybody? Any question? No, sir. Yes, please speak loudly. Okay, कुछ लोगों का तो आवाज ही नहीं पहुंच रहा है यहाँ पे, तो please speak loudly. Okay. Then first example you can see. और कैसे आप identify करेंगे कि इसमें poisson होगा या binomial, वो भी मैं आपको discuss कर रहा हूँ. तो यहाँ पे देखो, a manufacturer of cotton pins knows that 5% of his products are defective. Means उन्होंने 5% defective product है, ऐसा यहाँ पे दिया है. If he sells cotton pins in boxes of 100 and guarantees that not more that than 10 pins, ये repeat हो गया है यहाँ पे, yes, okay. Then 10 pins will be defective. Means उन्होंने guarantee दिया है कि वो 10 pins जो है उससे ज़्यादा यहाँ पे defective नहीं हो सकता है. Okay, so these both sentences are for the given data. And next one is what we want to find. What is the approximate probability that a box will fail to meet the guaranteed quality? Okay, so we want to find the approximate probability that a box will fail to meet the guaranteed quality. So quality जो guaranteed है उसमें क्या हम मिस कर रहे हैं, ओके, क्या फेल हो रहा है, वो आपको अप्रोक्सीमेटली प्रोबेबिलिटी उसके लिए फाइंड करना है. तो यहाँ पे आप देखो टोटल नंबर ऑफ रैंडम एक्सपेरिमेंट कितने हैं, यहाँ जो गिवन डेटा है उससे, यहाँ नीचे मत देखो, पहले इससे ही आप आइडेंटिफाई करो टोटल कितने इवेंट्स यहाँ पे कर रहे हैं, 100. यहाँ से ही आपको पता चल गया है कि दिस इज नॉट एग्जाम्पल ऑफ बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन. एवरीबडी अंडरस्टैंड? यस सर. Yes, sir. तो यहाँ पे n is equal to 100 हो गया. Now success rate. तो यहाँ पे जो small p है, यहाँ पे 5% दिया है. तो 5% से अगर आप identify करेंगे, तो what we get 0.05. This is the second case to identify the poison distribution. यहाँ पे देखो p भी बहुत small हो गया. 0.05 means everybody understand? Yes, sir. Okay, so you have to find lambda only. जैसे आगे किया था ऐसे ही है, लेकिन यहाँ पे एक lambda term जो है वो आपको अलग से find करना है. That means lambda is equal to n into p, that is the mean, is equal to 100 multiply by 0.05 is equal to 5. तो अब lambda हमारा यहाँ पे known हो गया और वो थोड़ा real भी है. तो यहाँ पे 5 हो गया, तो we can use the poisson distribution. तो यहाँ पे उसके लिए देखो, let x be the random variable. X हमने random variable लिया, which denotes the नंबर ऑफ डिफेक्टिव पिंस इन अ बॉक्स ऑफ 100. मींस 100 बॉक्स में से जो डिफेक्टिव पिंस है वो आइडेंटिफाई करने के लिए हमने वेरिएबल को x बोला है. ओके, अब प्रोबेबिलिटी ऑफ x डिफेक्टिव, स्मॉल x डिफेक्टिव पिंस इन अ बॉक्स ऑफ 100, दैट इज द फॉर्मूला. प्रोबेबिलिटी ऑफ x इज इक्वल टू e रिस टू माइनस लैम्डा, लैम्डा रिस टू x अपॉन x फैक्टोरियल. यहां पे लैम्डा की जगह पे आपको 5 सब्स्टिट्यूट करना है, दैट मींस e रिस टू माइनस 5, 5 रिस टू x डिवाइड बाय x फैक्टोरियल. एंड x की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है, x इज इक्वल टू 0 1 2 3 अप टू 100, क्योंकि 100 बॉक्स है ना, तो कुछ भी हो सकता है. ओके, नाउ इज देयर एनी डाउट अप टू हियर एनीबॉडी? यहां तक कोई डाउट है किसी को? नो सर. नो सर. ओके, चलो नेक्स्ट देखो यहाँ पे. अब ये इसको आइडेंटिफाई, मीन्स इसको हम अंडरस्टैंडिंग करते हैं कि व्हाट इज द अप्रोक्सीमेट प्रोबेबिलिटी दैट अ बॉक्स विल फेल टू मीट द गारंटी क्वालिटी. यहाँ पे उन्होंने गारंटी क्या दिया है कि अगर कोई बॉक्स है, देखो यहाँ पे उन्होंने लिखा है गारंटी दैट नॉट मोर देन 10 पिंस विल बी डिफेक्टिव. मीन्स एक बॉक्स अगर आपने लिया, उसमें 10 से ज्यादा डिफेक्टिव पीस नहीं होंगे, इसी गारंटी है. तो उसको फेल करना मीन्स 10 से ज्यादा, यस और नो? यस सर. है ना,
फेल टू मीट मीन्स क्या हुआ, 10 तो उन्होंने गारंटी दिया है, अब वो गारंटी को तोड़ना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, 10 से बड़ा लेना पड़ेगा. दैट मीन्स वी वॉन्ट टू फाइंड द प्रोबेबिलिटी फॉर ग्रेटर देन 10 डिफेक्टिव बीन्स. यस और नो एवरीबॉडी? यस सर. ओके, तो यहाँ पे देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स ग्रेटर देन 10. अब एक्स ग्रेटर देन 10 है लेकिन मेरा जो डेटा है उसके अकॉर्डिंग अगर मुझे जाना है तो क्या करना है, मुझे पता है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ A1 प्लस प्रोबेबिलिटी ऑफ A2 एंड सो ऑन, अगर मैं कोई कितना भी यहाँ पे प्रोबेबिलिटी फाइंड करूँ, लेकिन वो कितना हो सकता है, मैक्सिमम 1 ही हो सकता है कि नहीं? यस सर. ओके, अब इसमें से अगर मैं ये जो छोटे 10 लेस और इक्वल टू 10 है ना, वो अगर मैं उसमें से सब्सट्रैक्ट कर दूं तो मेरा ये मिल जाएगा कि नहीं? यस और नो? तो मेरा काम थोड़ा इजी होगा, नहीं तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, 11 टू 100 तक सभी आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, फिर उसका एडिशन करो, दैट इज योर रिक्वायर्ड आंसर. बट इससे उल्टा करना है, मीन्स क्या करूं मैं, 1 में से लेस देन 10 वाला सब्सट्रैक्ट कर दूं तो चलेगा कि नहीं? यस सर. है ना, क्योंकि ये 19 फाइंड करने से ये 10 फाइंड करना इजी रहेगा, है ना, इसीलिए यहाँ पे 1 माइनस यहाँ पे हमने ये केस ले रहे हैं. तो यहाँ पे देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स ग्रेटर देन 10 इज इक्वल टू 1 माइनस समेशन एक्स इज इक्वल टू 0 टू 10, तो पहले एक्स इज इक्वल टू 0 सब्सटीट्यूट करो, प्लस करके एक्स इज इक्वल टू 1 सब्सटीट्यूट करो, प्लस x इज इक्वल टू 2 प्लस x इज इक्वल टू 3 करके सभी आपको 10 तक जाना है और उसको 1 में से सब्सट्रैक्ट करना है. तो इफ यू गेट 1 माइनस दिस 1 देन यू विल गेट 0.0137. सो यहाँ पे आपको 0 रखो, 1 रखो, 2 रखो, 3 रखो, वो सबका आपको एडिशन करके 1 में से सब्सट्रैक्ट कर देना है. दैट इज योर ग्रेटर देन 10 एंड दैट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ दैट अ बॉक्स विल फेल टू मीट द गारंटी क्वालिटी. So is there any doubt in this example? Anybody? इसमें जीरो का फैक्टोरियल क्या होगा? जीरो फैक्टोरियल 1 होता है बेटा. ओके सर. यस, इफ यू हैव एनी डाउट देन यू कैन डिस्कस विद मी प्लीज एवरीबडी. एनी क्वेश्चन? नो सर. व्हाट अबाउट अदर्स प्लीज? इसमें नहीं होगा, पॉइजन और बाइनोमियल में नहीं होगा, एक्सपोनेंशियल में हम करेंगे, देखना एक्सपोनेंशियल में इंटीग्रेशन आएगा. डन, क्योंकि ये तो बहुत लंबा जाएगा ना, बात लंबा है लेकिन छोटा है ना बेटा, छोटा है. e raise to minus 5 अगर फर्स्ट आप देखेंगे तो e raise to -5, ओके, 5 raise to 0 डिवाइड बाय 0 फैक्टर, तो आपको तो सिर्फ यहाँ ऊपर वाला ही फाइंड करना है, नीचे तो फैक्टोरियल ही है ना, वो तो आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो. 1 फैक्टोरियल होगा तो 1 होगा, 0 फैक्टोरियल तो 1 है ना, e raise to -5 1 है यहाँ पे, और ये तो 5 raise to 0 1. इस तरीके से आप सभी जल्दी फाइंड कर सकते हो, उसमें इंटीग्रेशन लगाने की जरूरत नहीं है. ओके, बट सर अगर हम इंटीग्रेशन लगाए तो प्रोबेबिलिटी कंटिन्यूअस होनी चाहिए, नहीं है कंटिन्यूअस होने की जरूरत नहीं है? यस यस, ये डिस्क्रीट डेटा है इसलिए हम इंटीग्रेशन नहीं कर सकते, इसलिए तो मैंने बोला ना कि बाइनोमियल एंड पॉइजन जो है उसमें हम इंटीग्रेशन यूज नहीं करेंगे, बोला ना मैंने अभी, तो इसलिए तो बोला, और यहाँ पर मैंने लिखा यहाँ पर डिस्क्रीट डेटा के लिए पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन. ओके डन. यस सर. ओके और सर, यस यस यस, मीन और डेविएशन है उसमें भी अगर हमें फंक्शन दिया है तो उसमें हम डेरिवेटिव कर सकते हैं ना, क्योंकि वो तो कंटिन्यूअस है उस पीछे ना, पीछे के दो ना कंटिन्यूअस डेटा के लिए ना. यस सर. हाँ तो वो तो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, उसमें देखना, हम नेक्स्ट हमारा एक्सपोनेंशियल ही है, उसमें सीधा एक्सपोनेंशियल में इंटीग्रेशन ही करना है. ओके, पॉइजन में कुछ डाउट एनीबॉडी? Any problem? Please inform me, student. No doubt, sir. Okay. Next example, you can see. If 2% of light bulbs are defective, find the probability that number 1, at least 1 is defective,
एंड नंबर टू एग्जैक्टली 7 आर डिफेक्टिव इन अ सैंपल ऑफ 100. तो यहां पे फिर से एन कितना हो गया? 100. वेरी गुड. ओके, अब यहाँ पे n इज इक्वल टू 100 हो गया. और स्मॉल p में क्या लिख सकता हूँ? 2%. 2% p 0.02. सो यहाँ पे देखो n बड़ा है, np बहुत छोटा है. देन वी कैन यूज द पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन. अंडरस्टैंड? यस सर. ओके, नेक्स्ट वहां पे हम q फाइंड करते थे, यहाँ पे हमको लामड़ा फाइंड करना है. तो लामड़ा इज इक्वल टू n इंटू p करेंगे तो 100 मल्टीप्लाई बाई 0.02. सो वी हैव 2. ओके, तो यहाँ पे 2 मिल गया है. तो नाउ वी कैन सब्स्टिट्यूट दिस लामड़ा इन अवर फॉर्मूला. सो वी गेट लेट x बी द रैंडम वेरिएबल विच डिनोट्स द नंबर ऑफ डिफेक्टिव बल्ब इन अ सैंपल ऑफ 100. So the probability of x defective pins in a sample of 100 will be probability of x is equal to e raised to minus lambda, lambda raised to x divided by x factorial is equal to, यहाँ पे देखो हमको क्या बोला गया यहाँ पे, yes lambda is equal to 2 है, तो e raised to minus 2, 5 raised to x, not यहाँ पे थोड़ी mistake हो गई, 2 raised to x आएगा ना, yes or no? Yes sir. तो यहाँ पे आएगा e raise to minus 2, 2 raise to x divided by x factorial and x will be 0, 1, 2, 3 and 100 time. Okay, so is there any confusion up to here? Anybody? No sir. Now next. No sir. Yes, next देखते हैं. तो at least one means कौन सा केस आएगा और कौन सा नहीं आएगा? जीरो और वन, और वन से ज्यादा. एटलीस्ट वन मीन्स कम से कम वन, मतलब उससे भी ज्यादा. यस यस, वेरी गुड. मीन्स वन होना चाहिए. तो वन होना चाहिए तो कौन सा केस नहीं आएगा? जीरो नहीं आएगा ना? जीरो नहीं आएगा. तो यहाँ पे देखो वही लिखा है, वन माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स इज इक्वल टू जीरो. और ये हो जाएगा पी ऑफ एक्स ग्रेटर इक्वल टू वन. जब भी हम एटलीस्ट वर्ड आता है तब ग्रेटर इक्वल टू यूज करते हैं, एटमोस्ट आता है तो लेस और इक्वल टू यूज करते हैं. तो यहाँ पे वन माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स इज इक्वल टू जीरो. अब सिर्फ वन माइनस, इसमें पूरा जीरो सब्सटीट्यूट कर दो, दैट मीन्स ई रेस टू माइनस टू, टू रेस टू जीरो डिवाइड बाई जीरो फैक्टोरियल एंड यू विल गेट 0.8647. तो फर्स्ट वन में कोई डाउट किसी को भी? ओके, नेक्स्ट प्रोबेबिलिटी दैट एग्जैक्टली 7 बल्ब, सेकंड वन इज द एग्जैक्टली 7. एग्जैक्टली 7 मींस इक्वल टू 7 हुआ? यस सर. सो प्रोबेबिलिटी ऑफ x इज इक्वल टू 7, तो इसमें सीधा आप x की जगह पे 7 रिप्लेस कर दो. व्हाटएवर वी हैव दैट इज आवर रिक्वायर्ड प्रोबेबिलिटी. So, is there any doubt in this example? बहुत सिंपल है ना, binomial and poisson तो बहुत सिंपल है, लेकिन आपको सिर्फ आइडेंटिफाई करना है किससे कौन सा एग्जाम्पल किससे कर सकते हो. ओके, एनी डाउट? binomial में ये यूज कर सकते हैं? कर सकते हैं ना. आप यहाँ पे क्यू निकाल दो, है ना. क्यू निकालने के लिए आपको क्या चाहिए? 1 माइनस पी, वन माइनस 0.02, है ना. तो यहाँ पे 1 माइनस 0.02 करके आपको उसको आइडेंटिफाई करना है, देन कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं. लेकिन उसमें थोड़ा कैलकुलेशन बढ़ जाएगा. यहाँ पे हमारा लामड़ा क्या है कि सिंपल हो जाता है, डिजिट आ जाता है, इसलिए हमारा जल्दी खत्म हो जाता है. वहां पे आपको क्या हो जाएगा, थोड़ा इससे भी छोटा आ सकता है ना. और ये थोड़ा फॉर्म जो है, यस वो फॉर्म जो है उसमें थोड़ा आपका कैलकुलेशन बढ़ जाएगा. बाकी कर तो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है. इसीलिए तो उसको बोलते हैं ना लिमिटिंग सेंस. लिमिटिंग सेंस हम कब यूज करते हैं? जब ज्यादा हमारे पास डेटा हो तब, है ना. यस और नो? यस सर, राइट. ओके, नेक्स्ट एग्जाम्पल. ओके, टू ही एग्जाम्पल थे. तो इज देयर एनी डाउट इन पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन, एनीबॉडी? नो सर. ओके, चलो नेक्स्ट. प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन, इट इज नोन एज पीडीएफ, उसको शॉर्ट में पीडीएफ भी बोलते हैं, है ना. तो प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन, तो प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन में क्या है कि उसको एफ ऑफ एक्स तरीके से हम डिफाइन करेंगे. तो लेट एफ ऑफ एक्स बी ए कंटिन्यूस फंक्शन, देन मीन, अगर प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन आपको दिया है तो उसका मीन हो जाता है इंटीग्रेशन माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी एक्स इंटू एफ ऑफ एक्स डी एक्स.
ओके उसका वेरिएंस अगर आपको निकालना है तो इंटीग्रेशन माइनस इंफिनिटी टू इंफिनिटी एक्स माइनस एक्स बार स्क्वायर बट एक्स बार इज योर मीन जो भी मीन मिला है वो एक्स माइनस एक्स बार स्क्वायर इंटू एफ ऑफ एक्स डी एक्स करेंगे तो हमको वेरियंस मिलेगा. सो दिस इज टू न्यू कॉन्सेप्ट विद द प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन. अब प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन जैसे हम प्रोबेबिलिटी डिफाइन करते हैं ना ऐसे ही है. एफ ऑफ एक्स ऑफ कंटिन्यूस रेंडम वेरिएबल एक्स इज कॉल्ड प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन इफ वहां पर भी हमने लिखा था कि वो इट शुड बी ग्रेटर.